हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो कैसे हो आप सब गाइस? फिलहाल गुड मॉर्निंग। तो मैं निकल चुका हूँ गाड़ी लेके, जैसे कि मैं हमेशा निकल चुका होता हूँ गाड़ी लेके। तो गाइस आज आपको बता दूँ टाइम कितना आ रहा है। टाइम देखो यार कितना आ रहा है, बस 8:38 हो रहे हैं गाइस। और भाई तुम्हारा सुबह सुबह आँखें भी नहीं खुली हैं, ठीक है। और भाई आज है गाड़ी की सर्विस, तो भाई तुम्हारे जा रहा है गाड़ी की सर्विस करवाने। तो फिलहाल मैं चलता हूँ, गाड़ी की सर्विस करवाते हैं गाइस, ठीक है। देखते हैं क्या क्या सीन बनते हैं। आज थोड़ी बहुत ड्राइव भी करेंगे। और फिलहाल सर्विस मेन चीज़ है, 10,000 रुपये होने की 11,000 हो चुके हैं। तो करते हैं इंजॉय आगे चल के, ठीक है गाइस। तो बाकी आपको मैं एक चीज़ बता दूँ गाइस, मेरे साथ में जो पार्टनर बैठा है ना, इसकी कोई रीस नहीं है। देखो है ना बंदा, भाई नया पार्टनर लाया भाई तुम्हारे ने। बस सोलो ब्लॉग करने पड़ते हैं ना, कमी महसूस नहीं हो फिर मेरे को, ठीक है ना भाई। देखो कैसे जा रहा बंदा, ठीक है गाइस। अभी मेरे को किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होगी गाइस, पार्टनर मिल चुका है। इसका नाम रखूँगा मैं खतरनाक सा। सैम भाई कमेंट पर बताना क्या नाम रखूँ मैं इसका, ठीक है गाइस। बाकी गैस मिलता आपको सीधा भी जाए, तो फ़ोन पकड़ने में है नहीं, ठीक है। कोई चक्कर नहीं है। आगे चल के मिलता हूँ आपको सीधा भाई, सीधा मिलते हैं अभी आपको जाकर ना। आगे कहाँ मिलते हैं, वो क्या बोलते हैं वहाँ पे, सब्जी जाते यार, सर्विस सेंटर जो भी होता है इस वहाँ पे मिलता हूँ, ठीक है। तो गाइस अभी हम पहुँच चुके हैं इनके एंट्री गेट पर, ठीक है गाइस, ठीक है। अभी अंकल खोलते हैं फिर चलते हैं अंदर। तो गाइस यार इन्होंने अपनी डिटेल्स वगैरह हमसे ले ली हैं जो भी है, ठीक है। तो बाकी अभी चलते हैं अंदर, ठीक है, बताते हैं आपको, ठीक है भाई। यार सर्विस का सिस्टम क्या है, ठीक है, निकलते हैं अब। तो गाइस चेक करो यार, यहाँ पे कितनी सारी गाड़ियाँ लगी हुई हैं। ओह माय गॉड भाई, काफ़ी ज़्यादा गाड़ियाँ आ चुकी हैं। तो हम मिलते हैं अभी उस भाई से, अपने भाई के यहाँ पे। तो गाइस यार अपनी गाड़ी भी लग चुकी है यहाँ पे। बाकी गाड़ियाँ देखो कैसे लगी, सर्विस हो रही है सभी की। तो बाकी अब सर्विस होती है बताते हैं, क्योंकि यार दोस्त आ रहा मिलाता हूँ आपको। गाइस यार अपनी गाड़ी लग चुकी है, ये देखो गाड़ी लग चुकी है। बहुत सारी गाड़ी लगी हुई है यहाँ पे, बट फिर भी यार स्टिल अभी अपनी गाड़ी लगी हुई है। थोड़ा टाइम बाद छोड़ देते हैं यहाँ पे, अब निकलते हैं। गाइस यार अभी अपने भाई आ गया होगा, ठीक है। इसका नाम रोहित है, बुलाते इसको हम कुछ और नाम से है, और कोई चिकन नहीं, इसका नाम रोहित है। अभी ये आ गया, इधर ही रहता है। तो गाइस अभी हम निकल रहे हैं यहाँ से, कुछ काम काज है वहाँ से होके आते हैं। 1-2 बंदे से और मिलाता हूँ आपको, बिहारी से मिलाता हूँ, अम्मू बिहारी से मिलाता हूँ आपको जाके। तो गाइस यार यहाँ पे रैंडमली हमें मिल चुकी है कार, और भाई एकदम मस्त चल रहा है भाई। गाड़ी की तिद्दियाँ लगी हुई है फुल, बट फिर भी भाई ओके रिपोर्टे चल रहा था। और हाँ भाई आगे स्विफ्ट ही है, स्विफ्ट ही चल रही है गाइस। सिद्रा वाले रोड पे हम पहुंच चुके हैं। तो यहाँ से होगी थोड़ी सी अपनी गाड़ी को खींचना स्टार्ट। भाई क्या कर रहे हैं भाई ये, भाई बहुत आगे चलेगी ये गाड़ी यार, बहुत ही ज़्यादा आगे चलेगी ये गाड़ी, मतलब बहुत ज़्यादा आगे चलेगी यार। वो चक्कर होगा इस गाड़ी खींच रहे हैं भाई हम भी, ठीक है। तो भाई खींच रहे हैं भाई, बंदे को पकड़ना तो मुश्किल है, पर फिर भी वो काफ़ी आगे चला गया हुआ बंदा यार। बस कितना ज़्यादा आगे चला गया भाई, समझ रहे हो भाई। अपनी गाड़ी देखो 140 टच हो गया, 140 गाइस, 140 हो गई क्या भाई टच। तो बाकी आप देख रहे हो, ये रही गाड़ी गाइस। तो गाइस हमने छोड़ दिया पीछे, गाड़ी हमारी गई है 140 पहुंच गई है गाइस। चेक कर रहे हो 160, गाइस। और ये बंदा देखो कहाँ आ गया बीच रोड पे यार। ओ भाई ध्यान से रोड क्रॉस करो मेरे भाई क्या कर देते हैं यार ये बंदे। भाई ध्यान से चलना चाहिए भाई, बिल्कुल यार रोड क्रॉस कर रहे हो भाई, थोड़ा ध्यान से चल लो, ठीक है। तो भाई अभी हम आए थे यूनिवर्सिटी यार, शिट यार एक्सीडेंट हो गया गाइस।
ऐसे बंदे हैं ना, माँ की कसम, रॉन्ग साइड चलते हैं ना भाई, ये दिमाग नहीं है इन लोगों का भाई। तुम्हारे यार एक साइड ऐड हो गया, कोई चक्कर नहीं है। वेरी नाइस जेसीबी, वेरी नाइस वेरी नाइस। गाइस देखो मैं धुएं से नहीं कर रहा हूँ, शाम है धुआं धुआं। ड्रॉप टॉप गड्डियां च घुमदे आ यार।